का दरवाजा अपने आप बंद हो गया। दोनों चीखते रह गए लेकिन दरवाजा नहीं खुला। अब वे उस जगह में कैद हो चुके थे, उस आत्मा के साथ। और तभी फर्श के नीचे से किसी के खून से सने हाथ बाहर निकलने लगे, जैसे कई आत्माएं जमीन से बाहर आने की कोशिश कर रही हैं। रीना और आकाश ने पूरी ताकत से दरवाजा धकेला लेकिन नाकाम रहे। चारों तरफ चीखों और सिसकियों का अंधेरा भर गया। तहखाना अब उनका पिंजरा था और असली डर तो अब भी शुरू हुआ था। कहानी जारी रहेगी।